नमस्कार सभी को। ठंड आ गई है और ठंड के साथ में सर्दी खांसी भी आती है। सर्दी से बचने के लिए मैं कुछ टिप्स आपको देना चाहती हूँ। जनरली जब हम सोकर उठते हैं हमारे नॉस्ट्रिल्स बंद रहते हैं। जो नॉस्ट्रिल हमारा बंद रहता है उसके अपोजिट नॉस्ट्रिल को हम दबाएं, सांस भरें और तेजी से सांस छोड़ें, कुछ इस तरीके से। इसको आप 1 मिनट कर सकते हैं। इसी तरीके से दूसरे नॉस्ट्रिल को बंद करें, तेजी से सांस भरें, छोड़ें, कुछ इस तरीके से। दोनों नॉस्ट्रिल को हम 1-1 मिनट तक इस तरीके से सांस लेना और छोड़ना करते हैं तो हमारे दोनों नॉस्ट्रिल क्लियर हो जाते हैं और हम फ्रेश फील करते हैं।